अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये क्यू का मोबाइल है जो कि चार्जिंग नहीं हो रही। अब हमने इसका जैक चेंज करना है और उसके बाद हम देखेंगे कि अब इसकी चार्जिंग ओके हुई है या नहीं। तो ये देखिए, मैंने चार्जिंग लगाया है लेकिन ये चार्जिंग शो नहीं कर रहा। तो अभी इसको हम ओपन करेंगे और इसका जैक चेंज करेंगे। ये छोटे ना रखना उन लोगों ने पूरे गए सब जितना 8 बजे शुरू होया दस सरकार हो 10:30 बजे मोड़ कर रही मोड़ करके ये देखिए, मोबाइल अब ओपन हो चुका है। अब हमने इसका जैक चेंज करना, तो हम हीट गन की मदद से ना ये वाला जैक का अब हम चेंज करेंगे। सबसे पहले आपने इसको लगानी है पेस्ट, ताकि जैक रिमूव करने में आसानी हो। आपने एक बात का ख्याल रखना है कि ये वाली चिप आपने कीपैड वाली लाजमन रिमूव करनी है। उसके बाद आपने इसका जैक चेंज करना है। ये देखें दोस्तों, अब इसका जैक रिमूव हो गया। आपने उसके बाद इसको अच्छी तरह से कर लेना है सोल्ड, ताकि नया जैक अच्छी तरह से लगाया जा सके। ये देखें दोस्तों, एक जैक जो पुराना था वो हमने रिमूव कर दिया है। उसके बाद ये हमने न्यू जैक लगाना है और इसको एक साइड से आपने कोशिश करनी है कि अच्छी तरह से सोल्ड कर लेना। सोल्ड करने के बाद आपने इसको हीट गन की मदद से लगा देना। चलो मतलब आ गया कैसे ग्लव से नहीं लगते कैसा नहीं लगा एक नोकिया नहीं है जो नोकिया ना फोन दिया सरकारी मनु मन जो अपना क्या 30 साल ये देखें दोस्तों, अब नया जैक लग चुका है। अब हम इसको करेंगे क्लोज। उसके बाद हम चेक करेंगे कि अब चार्जिंग ठीक हुई है या नहीं। ये देखें दोस्तों, जैक कब लग चुका है।
अब हम इसको दोबारा से करेंगे क्लोज। उससे पहले आपने करना है अच्छी तरह से आप बटनों की सफाई। ये देखो दोस्तों, नया जैक लग चुका है। अब हम इसको करेंगे क्लोज। उसके बाद हम देखेंगे कि अब इसकी चार्जिंग ठीक हुई है या नहीं। ये देखें दोस्तों, सेट अब ऑन हो चुका है। अब हमने इसकी चेक करनी है चार्जिंग। तो ये देखें दोस्तों, अब चार्जिंग बिल्कुल ओके है, सेट चार्जिंग कर। शुक्रिया, थैंक यू दोस्तों। और ऐसी बहुत सारी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।